हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्वप्निल करंट अफेयर्स हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज के में बात करेंगे केवीएस एलडीसी में जो स्किल टेस्ट होने वाला है उसके रिगार्डिंग कुछ कमेंट्स के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कमेंट हमारा आ रहा है कि बैक स्पेस यूज कर सकते हैं क्या? तो इसका जवाब है हाँ, बैक स्पेस यूज कर सकते हैं, बट वो उसकी कुछ कंडीशंस होती है। अगर आपकी एग्जाम अगर ऑनलाइन होती है, ऑनलाइन होने के चांसेस यहाँ पे 95% से भी ज्यादा है कि आपकी एग्जाम जो है वो ऑनलाइन होगी। आपको A4 साइज का एक पेपर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। आपको कोई पेपर देख के या नीचे देख के ऐसा आपको टाइप नहीं करना होगा। आपको विंडो में ही ड्यूल स्क्रीन बना होगा और वहीं पे आपको जो है ऊपर देखना है और नीचे जो ब्लैंक स्पेस आपको दिया जाएगा वहां पे आपको टाइप करना है। अभी वहां पे होगा क्या कि ऊपर में जो भी वर्ड आपका हाईलाइट हो रहा है, यानी आपको कहा जा रहा है कि इसी वर्ड को आपको टाइप करना है, तो एट द सेम टाइम आपको उसी वर्ड को टाइप करना है। अगर वो वर्ड टाइप करते करते अगर आपकी कुछ मिस्टेक हो जाती है तो इन दैट केस आप बैक जा सकते हो। बट एक बार अगर आपने स्पेस दबा दिए, ठीक है, एक बार आपने स्पेस दबा दिए तो आप बैक नहीं जा पाओगे, ठीक है। मान लेते हैं अगर आपने यूज अगर दबा दिए, USE यूज जो ये वर्ड है आपने टाइप कर चुके हो और स्पेस दबा दिए तो आप बैक जाके यूज को करेक्ट नहीं कर पाओगे। तो इसी तरीके से बैक स्पेस का यूज होगा, ठीक है। आप पूरा का पूरा बैक नहीं जा पाओगे, आप विद इन अ वर्ड ही बैक जा पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेंगे, स्पेस काउंट होता है क्या? ऑब्वियसली स्पेस काउंट होता है। स्पेस भी जो होता है ना, अगर दो वर्ड के बीच में अगर स्पेस है तो वो भी एक पैसेज का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो स्पेस जो है वो ऑब्वियसली काउंट होता है आपकी स्पीड कैलकुलेट करते समय, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन लेंगे, 50 में से 40% लेना है टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए, तो एक्यूरेसी और स्पीड क्या है? देखिए, आपका जो एग्जाम होने वाला है, आपका जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है वो होने वाला है 50 नंबर का। अब 50 में से आपको 40% लेना है, यानी 20 नंबर आपको लेना है। तो यहाँ पे कंडीशन ये है कि अगर आप एक्यूरेसी मैक्सिमम रखते हो और अगर आपकी स्पीड में थोड़ा सा कम भी आता है, इसके पहले हमने एक वीडियो बनाया था कि आपको एक्यूरेसी, स्पीड, ग्रॉस, नेट स्पीड किस तरीके से कैलकुलेट करना है। वहां पे आपने देखे होंगे कि अगर आपके एरर्स अगर ज्यादा हो जाते हैं तो आपकी स्पीड पे काफी असर हो जाता है। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपकी मिनिमम 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए आपको इंग्लिश में, और आपकी जो स्पीड है वो हिंदी में चाहिए 30 वर्ड पर मिनट की। अगर आप एक्यूरेसी मैक्सिमम रखते हो तो आपकी स्पीड भी इंक्रीज होगी, अगर आपकी एक्यूरेसी कम है तो आपकी स्पीड पे उसका काफी असर होने वाला है, ठीक है। तो मेरा आपको यही कहना है कि आप अपनी एक्यूरेसी को ज्यादा से ज्यादा रखिए। आप जल्दी जल्दी में टाइप करने के चक्कर में जो है एरर मत करिए, ठीक है। नेक्स्ट कमेंट की हम लोग बात करते हैं, सीपीटी टेस्ट में एमएस ऑफिस का वर्जन कौन सा होगा? तो सीपीटी टेस्ट में एमएस ऑफिस का 2007 वर्जन होने के यहाँ पे मैक्सिमम चांसेस है, ठीक है, क्योंकि उन लोग वहां पे स्पेसिफाई ही करेंगे कि आपको जो है 2007 वर्जन पे काम करना है। तो मेरे हिसाब से सीपीटी टेस्ट में एमएस ऑफिस का 2007 वर्जन ही यूज होगा। थैंक यू वेरी मच गाइज फॉर वॉचिंग द वीडियो। प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब द चैनल फॉर मोर रिलेटेड वीडियोज। थैंक यू वेरी मच।